अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद हमज़ा अब्बास अल अब्बास गोट फार्म से। तो जैसा कि आप मेरे पीछे एक बकरा देख सकेंगे, ये मैं डिलीवर करने जा रहा हूं। एक हमारी बहन है एयरपोर्ट हाउसिंग सोसाइटी में, तो उनकी मुझे कॉल आई है कल के मुझे एक बकरा चाहिए अच्छा, जिसका वेट अच्छा हो। तो ये आज मैं उनको एक डिलीवर करने जा रहा हूँ। तो देख सकते हैं शेरू माशाल्लाह बहुत ही हेल्दी एक्टिव जानवर है। तो इसका गोश्त उम्मीद है कि जितना मैंने कहा है उससे ज़्यादा निकलेगा। तो उसका भी मैं आपको रिव्यू इस वीडियो में या नेक्स्ट वीडियो में शो कर दूंगा कि उनका क्या रिव्यू आता है। तो देखें, ये आज हमसे रुखसत हो रहे गाड़ी में। ये बहुत मारता था, ये दूसरे बकरों को तंग करता था, तो इसलिए मैंने कहा इसको सेल आउट कर दें। तो सफ़र का मैंने आगाज़ कर लिया। ये एयरपोर्ट हाउसिंग सोसाइटी जाएंगे, तो वहाँ पे फिर जाकर उनको कॉल करेंगे। तो वो कह रही थी कि मैं आगे किसी को भेज दूँगी, छोटे बच्चे को। शेरू इधर देखो, ये छोटा शेरू था, ये बहुत ही शरारती चीज़ थी, बहुत तंग करता था, सबको मारता था। आज जिसका कल्यादान हो जाएगा। देखिए कितना मोटा ताज़ा माशाल्लाह जानवर है, बहुत ही एक्टिव था। अभी तो है लेकिन कुछ देर में नहीं रहेगा। आप लोगों में से भी किसी को कोई इस तरह का सदक़े के लिए या किसी भी लिहाज के लिए, बच्चों के अकीक़े के लिए बकरा चाहिए हो तो भी रब्ता कर सकते हैं। वैसे काफ़ी लोग बकरा खाने के शौकीन भी बहुत होते हैं, तो उनको भी अगर चाहिए हो तो ज़िबा करने के लिहाज से तो वो भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं बिना तकल्लुफ़। ये हम उनकी बताई हुई लोकेशन पे पहुंच गए। उन्होंने कहा था अस्करी बैंक और अलाइड बैंक के दरमियान में से एक रोड आ रही है, जब वहाँ पे आप पहुँचेंगे तो मुझे कॉल करिएगा। तो अब मैं वहाँ पे पहुँच गया हूँ, तो अब मैं उनको कॉल कर लूँ, उनसे पूछूँ आगे किधर आना है। तो वीडियो को मुझे पास करना पड़ेगा, तो फिर मैं आगे देखते हैं। उनकी बताई हुई लोकेशन पे आ गए हैं, अब वो आ रही हैं। तो वो कह रही हैं बच्चा तो कोई घर पे नहीं है, तो मैं खुद ही आ रही हूँ। बताई हुई मैं लोकेशन पे आ गया हूँ, तो वो कह रही हैं मैं आ रही हूँ थोड़ी देर तक, 2-3 मिनट तक। तो आगे आप रास्ता नहीं आपको समझ लगेगा। ये देखें बिल्कुल सुकून से लेटा हुआ है, आज इसकी सारी थकावट उतर जाएगी। इसने गाड़ी भी काफ़ी गंदी कर दी है, अब हमें गाड़ी भी वॉश करवानी पड़ेगी। शुक्र है कुछ और नहीं किया, नहीं तो बू ही ना जाती गाड़ी में। लेकिन सुकून से लेटा हुआ है, पहलवान है ये, पहलवान छोटा। तो बाकी की वीडियो इंशाल्लाह आपको साथ साथ शेयर करता रहूँगा। ये इसको हमने गाड़ी से निकाल लिया है। ये इसको हमने गाड़ी से निकाल लिया है। जैसा कि मैंने व्लॉग शूट किया, जो मैंने बकरा डिलीवर किया, एक सिस्टर थी हमारी। तो अगर मैं ज़िबा करने की वीडियो लगाता, मैंने वीडियो तो बनाई है, लेकिन अगर मैं ज़िबा करने की वीडियो लगाता तो यूट्यूब के पॉलिसी के मुताबिक वो इस वीडियो को डिलीट कर देते, क्योंकि यूट्यूब वाले कभी भी नहीं चाहते कि ये परिंदों को आप हार्म करें या कोई उनको तकलीफ़ पहुंचाएं। क्योंकि अगर वो वीडियो ज़रा सी ज़िबा करने वाली अपलोड करता तो वो उसको कैंसिल कर देते वीडियो मेरी और मेरा चैनल भी। तो उम्मीद है सब ने मेरी वीडियो एंजॉय की होगी। तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। तो सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।